सो फ्रेंड्स, काफी वर्ष चैनल पर कीबोर्ड का वीडियो नहीं आया था। एग्जैक्टली बजट रेंज कीबोर्ड का, मैकेनिकल कीबोर्ड का मार्केट में काफी ज्यादा डिमांड है, एज यू ऑल गाइस नो। और एग्जैक्टली जो 61 कॉम्पैक्ट कीबोर्ड है उसका तो मैंने काफी वीडियो बना रखा है चैनल पर, लिंक में मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, चाहकर आप चेकआउट कर सकते हो। लेकिन उसके लिए आपको सब्सक्राइब करना पड़ेगा चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर लेना। ये जो कीबोर्ड है ये है क्वांटम की तरफ से, क्या खासियत है वीडियो में आगे बनाना आपको पता चलने वाला है। चलो पहले इसको अनबॉक्स कर लेते हैं। वैसे तो जो ये कीबोर्ड है ये फुल लेंथ कीबोर्ड है, प्राइस सुनकर आप चौंक जाओगे। मैकेनिकल कीबोर्ड विथ ब्लू स्विचेस, और जिस प्राइस में आता है जो कि मैं अभी डिक्लेयर करने वाला हूं, यू विल बी शॉक्ड कि भाई एक मैकेनिकल कीबोर्ड फुल लेंथ इतने अच्छे क्वालिटी के साथ इस साइज में आ भी सकता है कि नहीं। बॉक्स खोलते ही आपको एक मिनिमल पैकिंग के साथ काफी कूल सा दिखने वाला कीबोर्ड मिल जाता है। कूल कहने का मतलब यह है कि यार इसका रेट, इसको बिलीव नहीं हो रहा है कि कैसे यार आज के डेट में कंपनीज प्राइस अपना कम करते जा रहे हैं बट प्रोडक्ट की क्वालिटी को कॉम्पिटिटिव बनाते जा रहे हैं। सिमिलरली इस प्रोडक्ट का भी वही कहना है। दो बुकलेट मिल जाते हैं इसके अंदर। ये एग्जैक्टली क्वांटम का हाईटेक करके मॉडल आता है, और ये जो मॉडल है ये है QHM 9850। इसका एक और मॉडल आता है वो थोड़ा महंगा है, वो 1890 रुपए का है। इसका रेट अभी बताने वाला हूं, वीडियो में आगे बने रहना। और गिव अवे का भी पार्ट बन सकता है, उसके लिए मेरे इंस्टाग्राम को सब्सक्राइब कर लेना। सॉरी, इंस्टाग्राम को सब्सक्राइब नहीं, फॉलो करते हैं, फॉलो कर लेना और वहां पे DM कर देना कि आप इस कीबोर्ड के गिव अवे में पार्टिसिपेट करना चाहो तो। साथ ही एक छोटा सा कार्ड दे देते हैं क्वांटम वाले। एग्जैक्टली अगर आप चाहो तो, अगर अनहैप्पी हो तो भी आप रिमार्क दे सकते हो, अगर आप हैप्पी हो तो भी रिमार्क दे सकते हो। एक कंपनी जिसके बारे में मैं एग्जैक्टली नहीं जानता था, बजट रेंज में पब्लिक के लिए गेमिंग कीबोर्ड लाना, दैट ऑल्सो मैकेनिकल कीबोर्ड, एक बड़ी बात है। एंड ब्लू स्विचेस के साथ, ब्लू स्विचेस होना यार, ब्लू स्विचेस आप समझ सकते हो, जो लोग जानते होंगे ब्लू स्विचेस का क्या यूज होता है। ब्लू स्विचेस एक्चुअली टैक्टाइल साउंड क्रिएट करता है आपके कीबोर्ड में। बहुत लोग ये चीज पसंद करते हैं, इसका टाइपिंग साउंड सुनते हैं मजा आने वाला है। सो यू कैन से ये कंप्लीट मैकेनिकल क्लिक के साथ आता है, और क्लिक की साउंड इसका काफी क्लियर एंड क्रिस्प है। ये ऑलमोस्ट आपको कुछ इतना 2 मीटर के केबल के साथ आता है। इसमें आपको ब्रेडेड वायर तो नहीं मिलता, बट जो रबड़ की क्वालिटी है नॉर्मली इतना जल्दी खराब नहीं होने वाला, अनटिल अनलेस आप इसको काट दो चाकू से, तो वो बात अलग है। और इसमें आपको एक्स्ट्रा स्पीड के लिए गोल्ड प्लेटेड USB मिल जाता है। मतलब गोल्ड प्लेटेड नहीं होता, रस्ट से बचाने के लिए इसको गोल्ड कलर से प्लेट किया जाता है, दैट्स इट। ये निकला इसका की। इसमें भाई आपको डुअल इंजेक्शन की कैप मिल जाता है। जिनको इसके बारे में नहीं पता एग्जैक्टली क्या होता है, कि इस पे जो अंदर नंबर लिखा हुआ है वो नीचे एक और प्लेट लगी हुई है, उसके ऊपर से एक और प्लास्टिक की कोटिंग लगी हुई है, जिसके कारण आपके ऊपर जो नंबर लिखा हुआ है कभी मिटने नहीं वाला। कितना भी टाइपिंग कर लो, कितना भी धो लो, ज्यादा मत धोना, कीबोर्ड ही खराब हो सकता है। जैसा कंपनी क्लेम करती है, जैसा मैंने टेस्ट किया है एग्जैक्टली, इसमें आपको 20 RGB रनिंग लाइटिंग मोड्स मिल जाता है। जो बटन्स बहुत क्लियरली मेंशन है कि कहां से आप कलर एग्जैक्टली चेंज कर सकते हो। अब बता ही देता हूं उसका प्राइस कितना है। सो उसका प्राइस 999 है, ₹999 में आपको ये बेहतरीन कीबोर्ड मिलने वाला है, जिसमें आपको 20 RGB लाइट प्रीसेट्स मिल जाते हैं। और इस प्राइस रेंज में RGB इफेक्ट देना, सिंगल कलर टोन मैं नहीं बोल रहा हूं, कंप्लीट RGB कीबोर्ड्स विद 20 इफेक्ट्स, एक बड़ी बात है। और अगर इसकी बिल्ड क्वालिटी की बात बताऊं यार, तो देखो यार, ज्यादा भारी नहीं कहूंगा, काइंड ऑफ ठीक है, आपका टेबल पे काफी अच्छा स्टेबिलिटी रहने वाला है। साथ में इसमें आपको ऊपर जो टॉप है वो मेटल बिल्ड में मिल जाता है, नीचे ये कंप्लीटली प्लास्टिक बिल्ड है। साथ ही साथ इसमें आपको ये एग्जैक्टली एक स्टैंड नीचे मिल जाता है। एक सिंगल स्टैंड है, डबल स्विच स्टैंड नहीं है, बट इससे आपके कीबोर्ड को एग्जैक्टली एक अच्छा हाइट मिल जाता है, जो इसको आप ऊपर की तरफ टिल्ट करके रख सकते हो। सो मेरे ख्याल से आज के डेट में जो कॉम्पिटिटिव मार्केट में प्राइसिंग रखा जा रहा है, क्वांटम नो डाउट एक नया ब्रांड है, एक बहुत लोग नहीं जानते होंगे इसके बारे में, बट स्टिल एक कीबोर्ड अगर 999 रुपीज में इतना बेहतरीन इस बिल्ड क्वालिटी के साथ फुल ऑन RGB के साथ मिल रहा है, तो आई थिंक इट्स अ गुड डील। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और फ्रेंड्स, अगर ये छोटी सी वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना, और सब्सक्राइब भी कर लेना चैनल को, बिकॉज मैं इस तरह की वीडियो लाते रहता हूं। That's all for the day, friend. Let's see you again in the next video.